सबसे बड़ा त्यौहार होता है होली, तो बस बहुत एक्साइटेड हूँ। हर साल इस फेस्टिवल का वेट करता हूँ और मुंबई में इसके बहुत अच्छे सेलिब्रेट भी किया जाता है। बचपन में तो थोड़े बिगड़े हुए थे तो बलून्स बनाते थे, बट बलून्स तो अभी अलाउड नहीं है, तो बहुत गंदी होली खेलते थे, गली गली में बहुत गंदी होली खेली है, पक्के रंग के साथ खेलते थे, अब तो नॉर्मल रंग के साथ खेलना पड़ता, एक्टर बन गए। बलम पिचकारी जो तूने मुझे मारी, तो सीधी सादी छोरी गुलाबी हो गई। मेरी ऑडियंस, मेरे फैंस और मेरे जितने फ्रेंड्स हैं उन सबको मेरी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं होली की। आप जितने रंग होली में होते हैं उतने रंग आपकी लाइफ में हो, पॉजिटिव रहे, खुश रहे और अपनी लाइफ में सब एक दूसरे से प्यार करते हैं। निकाल
होली का त्यौहार है, रंगों का त्यौहार है, और आप देखिए ये लड़की जो है बिल्कुल रंग नहीं लगाई है, तो हम जाके इसको ढेर सारा रंग लगाने वाले हैं, तो आप लोग भी प्रिपेयर हो जाए वो देखने के लिए। देखो मेरा कल शूट है। शूट है पर ये ऑर्गेनिक कलर से, ये ऑर्गेनिक कलर से ये पानी से धुल जाएगा। पहले मैं टेस्ट करूंगी। मना नहीं चलेगा, बुरा ना मानो, होली है। डांस करने वाले, थोड़ा थोड़ा रंग लगाने वाले हैं, यहाँ पर डांस खूब सारे करने वाले, सबसे मिलने वाले ऑफ कोर्स, हमारी काफी सारी इंडस्ट्री यहाँ इकट्ठी हुई है। नॉर्मली हमें टाइम नहीं मिलता है, टाइम का मौका भी नहीं मिलता है किसी से मिलने का, सब अपने अपने शूट में बिजी होते हैं, सब अपने अपने इवेंट्स में काम। आज सबसे मिलने का मौका, सबसे मिलने का, तो सिर्फ मिलने का नहीं, मिल के पार्टी करने का, धमाल मचाने का, डांस करने का। हमारे घर पे, आई एम फ्रॉम हरियाणा, तो लठमार होली खेली जाती है, तो वो सुन के सब वैसे ही डर जाते हैं, अरे बाप रे लठमार होली, लेकिन वो इतनी एक्साइटिंग होती है। तो हम सुबह सुबह जाते थे, मेरी मम्मी वो बनाती थी दुपट्टे के बीच में कुछ कुछ भर के, एंड पूरा वो कौड़ा तैयार किया जाता है, एंड देन देवर आते हैं तो भाभी उनको मारती होती है रंग लगाने से पहले या रंग लगाते टाइम, तो वो इतना एक्साइटिंग होता है। जब मेरे पापा को मार पड़ती थी मेरे पापा की भाभियों से, तो मैं इतना रोती थी कि अरे अरे क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, लेकिन अब मुझे समझ आता है तो बहुत एक्साइटिंग है, मतलब इतनी सही चीज़ होती है। सुबह से दोपहर तक सभी मार पीट खेल रहे होते हैं, रो रहे होते हैं बच्चे। मेरा तो एक बहुत एक मतलब अच्छा एक्सपीरियंस, मतलब अच्छा नहीं है, बुरा ही है एक्चुअली। आई वॉज वेरी पॉजिटिव अबाउट माई मॉम, तो एक एक आंटी आई थी और मेरी मम्मी को बहुत सारा कलर लगाए और मैंने ईंट उठा के उनके ऐसे मारा, आई लिटरली डिड दैट, तो वो एक बहुत एक एक्साइटिंग है। मैं तुम्हें बिल्कुल रंग नहीं लगाऊंगी। नहीं नहीं नहीं, अभी मैं बदल चुका हूँ। अच्छा एक दूसरा गाना, अंग से अंग लगाना सजन हमें ऐसे रंग लगाना, इस लड़की को ये गाना नहीं आता है, तो बलम पिचकारी जो तूने मुझे मारी, तो सीधी साधी चोरी शराबी हो गई, और जींस पहन के जो तूने मारा ठुमका, तो लट्टू पड़ोसन की भाभी हो गई। यार आज मैं कुछ कहना नहीं चाहूंगा, आज मैं करना चाहूंगा, लोगों को रंग लगाना चाहूंगा, मस्ती करना चाहूंगा, धमाल करना चाहूंगा, कहने का टाइम गया, अब करने का टाइम है। तो कुछ मेमोरी है बचपन की, कैसे सेलिब्रेट करते थे? यार मेरे को ना बचपन की एक मेमोरी है, जो मैं गुब्बारे लेके ना लोगों की पैंट में डाल देता था, और पीछे हाथ मारता था फट जाते थे, अभी मैं ये देख के चलता होता हूँ कि कोई मेरे ना डाले। अच्छा आप लोग क्या कहना चाहेंगे? पिछले साल भी हमने बहुत धमाकेदार मनाई थी होली, और इस साल भी आई थिंक वही सेलिब्रेशन होगा। आई एम जस्ट एक्साइटेड दैट वी ऑल आर टुगेदर एवरी टाइम व्हेन वी कम। सो या माहिरा यू टेल, मेरी इन लोगों के साथ पहली होली है, तो आई एम रियली एक्साइटेड। ये होलियां मनाने आई है हमारे यहां। अच्छा साथ में एक गाना हो जाए होली का, जो फेमस गाना है। विनी इज अ वेरी गुड सिंगर, शी सिंग अ सॉन्ग। यस मनेत इज मनेत, कम ऑन मनेत, अरे मेरे को पसंद ओ रंग भर से भीगे चुनर वाली, रंग भर से ओ रंग भर से भीगे चुनर वाली, रंग भर से ओ रंग भर से भीगे चुनर वाली, रंग भर से। लड़ाई हो गई थी, पर हम फिर भी साथ में थे, वी नॉट टॉकिंग बट वी स्टिल टुगेदर, पर इस साल हम साथ में, विल प्ले विद कलर्स विद वाटर, एंड आप अंदर आ रहे, यू विल विटनेस द पार्टी। या ब्रो लेट्स गो। या कुछ बचपन की मेमोरी है, कैसे सेलिब्रेट करते थे? अपने भाई के ऊपर बहुत गुब्बारे मारती थी मैं, हम छतों से एक दूसरे के ऊपर फेंकते थे, यही सब मेमोरी। अभी वो सब कम हो गया,
right now it's just about dancing and a little bit of colors and all that. रंग बरसे भीगे चुनर वाली रंग बरसे होली डन थैंक यू चलो लेट्स डू इट गाइस रेडी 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 आई डोंट नो अंदर क्या होगा एंड होली इज ऑलवेज फन सो लेट्स सी सारे दोस्त मिलने ही वाले एंड waiting for all of them. मेमरी बचपन की बहुत अच्छी होती है हमेशा जब हम लोगों पर बलून्स फेंकते हैं और हमें कोई डांटता नहीं है सो आई थिंक दैट इज़ द मोस्ट मेमोरेबल होली आई थिंक रंग बरसे एंड ऑल्सो बलम पिचकारी दे आर माई फेवरेट सॉन्ग्स आई वुड जस्ट लाइक टू विश एवरी वन अ वेरी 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 हैप्पी होली थैंक यू सो मच मैरी क्रिसमस कुछ अलग कहो सो होली की बहुत बहुत मुबारक है आपको आप ऐसे ही हंसते रहे खेलते रहे और आपकी लाइफ जो है ऐसे रंगीन रहे और आप इसी तरह हंसते रहे मुस्कुराते रहे और देखते रहे डॉक्टर कपिल शर्मा शो देखो हर जगह प्रमोशन कर रहा है कि मेरे को क्रेयोन रोल मिल जाए उसमें बचपन की कोई यादें हैं वो बड़ी पर्सनल है यहाँ नहीं बताने वाली बचपन की यादें हैं जैसे आज आपने इज्जत से अंदर बुलाया पहले इज्जत से बाहर निकाल देते थैंक यू हैप्पी होली टू ऑल थैंक यू तो वो मेरा फेवरेट गाना है बलम पिचकारी जो तूने मुझे मारी दूसरी शादी कोरी शराबी हो गई मुझे गुब्बारों से बहुत डर लगता है तो मैं बचपन में अक्सर छुप जाया करती थी क्योंकि वो गुब्बारे इतनी जोर से लगते हैं तो मैं ऊपर खड़े होकर लोगों पे ऐसे गुब्बारे फेंकती थी तो आई रिमेम्बर वेरी क्लियरली कि रात भर हम लोग गुब्बारे भर भर के सुबह की तैयारी करते थे सो दैट्स अ वेरी फॉन्ड मेमोरी है wish you all a very very happy holi be safe have lots of fun and enjoy yourself hello होली इतना ब्यूटीफुल और अच्छा त्यौहार है कि इसमें जिसमें दुश्मन कहते हैं ना दुश्मन दोस्त बन जाते हैं और पुराने बिछड़े मिल जाते हैं तो ऑब्वियसली होली अपने आप में बहुत अच्छा त्यौहार है तो आई लव होली आजकल तो इतने रिमिक्स आ गए इतने सारे होली के गाने आ गए और सब पुराने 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 तो जो सबसे बेस्ट लाइन जो है होली के दिन दिल मिल जाते हैं दिल मिल जाते हैं और रंगों में दिल खुल जाते हैं तो आई लाइक दैट सॉन्ग सॉरी यस मैं आप सबको दिलो जान से तह दिल से शुद्ध हिंदी में कहती हूँ आप सबको होली मुबारक हो तनिषा सिंह की तरफ से और हम सब तक हम